फ्रेंड्स, अगर आपका किसी भी तरह का चैनल है और आप फेस कैम करते हो तो सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है आपके लिए, आपके चैनल के लिए, वो है एक ट्राइपॉड। अगर आप एक ट्राइपॉड को अफोर्ड नहीं कर सकते तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप एक गोरिल्ला पॉड ले लीजिए, जो कि जो अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट पे 200-250 रुपये तक का मिल जाएगा। तो आज हम उसी की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और आप जो अभी ये वीडियो देख रहे हो, मैं उसी ट्राइपॉड को पकड़े हुआ हूँ और आप ये थोपा इसी की वजह से देख पा रहे हो। दोस्तों, ये प्रोडक्ट मैंने मंगवाया है शॉपक्लूज से। ये मुझे पड़ा 228 रुपये का। बहुत ही मतलब मैं तो कहूँगा कि अगर आप बिगिनर हो तो आपके लिए सबसे बेस्ट है ये। तो यहाँ पर मेरा जो एड्रेस वगैरह है, जो कुछ है, वो यहाँ पर दे रखा है। इसके अलावा मैं इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद हम इसको निकालेंगे तो यहाँ पर हमको मिलता है एक ट्राइपॉड। इसके अलावा पेपर वर्क, जिसके अंदर हमारे एड्रेस वगैरह सब होता है। तो सबसे पहले हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद सबसे पहले हमको एक मिलता है मोबाइल को माउंट करने के लिए एक माउंट, और इसके अलावा एक मिलता है हमको एक छोटा जो है, जो मैं कहूँगा एक गोरिल्ला पॉड। हालांकि गोरिल्ला पॉड 10 इंच के आते हैं, 10 इंच के मैक्सिमम, और ये छोटे वाला है। ठीक है, इसको हमको यहाँ माउंट करना होता है। इसको ये माउंट हो गया यहाँ पर, और इसको हम 360 कैसे भी इसको हम यहाँ पर घुमा सकते हैं। ओके, तो मैं इसको यहाँ पर सिंपली इसको यहाँ पर माउंट करता हूँ। अगर आपके पास कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर आप इसको माउंट करना चाहते हो तो आप इसको कहीं पर भी माउंट कर सकते हो, कहीं पर भी इसको चिपका सकते हो। लाइक कुछ इस तरह देखिए, मैंने इसको एक जो पेड़ है, नीम का पेड़ है, इसके साथ इसको चिपका दिया है। और यहाँ पर आप इसके अपने मोबाइल को यहाँ पर माउंट कर सकते हो और गिरने का कोई डर नहीं है। आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी तरीके से ये जो है माउंट हो गया है।